नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका भारत एजुकेशन यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, बेल्ट्रॉन के डाटा एंट्री ऑपरेटर का एग्जाम अब नजदीक आने वाला है, इसलिए हम जितना भी प्रैक्टिस सेट आप लोग को बताते हैं वह काफी महत्वपूर्ण है। हमारा भरपूर प्रयास रहेगा कि आप जितने भी भाई बंधु हमारे चैनल से जुड़े हैं और वीडियो देख रहे हैं उन सभी का 100% सिलेक्शन हो। दोस्तों, यदि हमारा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाला वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों, हम प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है, एमएस एक्सेल 2016 में अंतिम क्रिया दोहराने के लिए शॉर्टकट कुंजी है। तो इसका राइट उत्तर होगा दोस्तों F4। एमएस एक्सेल 2016 में अंतिम क्रिया को दोहराने के लिए शॉर्टकट की जो है वह है फंक्शनल बटन यानी F4। इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, डेटा नेटवर्किंग के संबंध में नियमों और कनेक्शन का एक औपचारिक सेट जो यह नियंत्रित करता है कि कंप्यूटर किस तरह से एक नेटवर्क माध्यम पर सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं। डेटा नेटवर्किंग के संबंध में नियमों और कनेक्शन का एक औपचारिक सेट जो यह नियंत्रित करता है कि कंप्यूटर किस तरह से एक नेटवर्क माध्यम पर सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं। तो दोस्तों, इसका राइट उत्तर जो होगा ऑप्शन सी यानी प्रोटोकॉल होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर सिस्टम के संबंध में भाषा अनुवादक का एक मान्य प्रकार नहीं है। तो दोस्तों, भाषा अनुवादक का जो एक मान्य प्रकार है वह नहीं है, वो होगा डिबगर यानी ऑप्शन ए राइट होगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, एमएस एक्सेल में सेल की सामग्री कंटेंट को संपादित करने के लिए किस कुंजी का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों, एमएस एक्सेल में सेल की सामग्री यानी कंटेंट को संपादित करने के लिए जो है F2 कुंजी का उपयोग किया जाता है यानी ऑप्शन सी सही होगा। अगला प्रश्न है, रूलर बार डिफॉल्ट रूप में प्रदर्शित होता है और के नीचे दिखाई देता है, यानी रूलर बार जब डिफॉल्ट रूप से प्रदर्शित होता है तो उसके नीचे क्या दिखाई देता है। तो हम टूल बार को देखते हैं। रूलर बार डिफॉल्ट रूप से प्रदर्शित होता है, जो उसके नीचे जो है टूल बार दिखता है यानी टूल बार शो करता है, यानी राइट ऑप्शन जो है बी हो जाएगा। अगला है, वर्कशीट या वर्कबुक की सुरक्षा के लिए रिव्यू टैब पर जाएं और फिर प्रोटेक्ट शीट पर क्लिक करें या चेंज ग्रुप में प्रोटेक्ट वर्कबुक पर क्लिक करें तो क्या होगा। दोस्तों, ये बिल्कुल सत्य है यानी ऑप्शन जो है सी होगा। अगला है, GUI के बीच एक इंटरफेस के रूप में कार्य करता है, यानी GUI के बीच एक इंटरफेस के रूप में कौन कार्य करता है। तो वो होगा प्रयोगकर्ता, यूजर और हार्डवेयर। इसका राइट ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक्सेल में स्तंभों यानी कॉलम को के रूप में लेबल किया जाता है, यानी कॉलम को किस रूप में लेबल किया जाता है। तो कॉलम को जो है ABC आदि करके हम लेबल कर सकते हैं, यानी ऑप्शन जो है ए राइट होगा। अगला प्रश्न है, while dragging the text the mouse pointer change to a box with a small arrow over it indicating you are dragging next, यानी आगे जो ड्रैगिंग होगा वो क्या होगा। तो इसका राइट उत्तर जो है ग्रे होगा, यानी ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एमएस पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की संरचना को में दिखाया जा सकता है। एमएस पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की संरचना को में दिखाया जा सकता है, यानी प्रेजेंटेशन की संरचना को किस में दिखाया जा सकता है। तो इसका राइट उत्तर होगा आउटलाइन व्यू, यानी आउटलाइन व्यू में हम एमएस पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की संरचना को दिखा सकते हैं, यानी ऑप्शन बी राइट होगा। अगला प्रश्न है, एमएस वर्ड 2016 में विंडो को विभाजित करने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है। एमएस वर्ड 2016 में विंडो को विभाजित करने के लिए
शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो एमएस वर्ड 2016 को के विंडो को विभाजित करने के लिए हम अल्ट प्लस कंट्रोल प्लस एस का उपयोग करते हैं, यानी इसका राइट ऑप्शन बी होगा। अगला प्रश्न है, लिंक किए गए दस्तावेजों या पृष्ठों का एक संग्रह है जो लाखों कंप्यूटरों पर संग्रहित यानी स्टोर होता है और पूरे इंटरनेट पर फैला हुआ है, वो कौन है? तो इसका सही उत्तर जो होगा www यानी वर्ल्ड वाइड वेब। इसके संस्थापक जो थे या इसके जन्मदाता तो जो थे वो थे टिम बर्नर्स ली। तो इसका राइट उत्तर जो है ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, खाली जगह केवल तब होता है जब हम डेटाबेस फील्ड्स को एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट के रूप में लेटर में मर्ज करते हैं। दोस्तों, केवल तब होता है जब हम डेटाबेस फील्ड्स को एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट के रूप में लेटर में मर्ज करते हैं। तो इसका सही आंसर जो है मेल मर्ज होगा, यानी ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, किसी वर्कशीट पर लगे बॉर्डर को आप कैसे हटा सकते हैं? किसी वर्कशीट पर लगे बॉर्डर को आप कैसे हटा सकते हैं? तो दोस्तों, वर्कशीट पर लगे बॉर्डर को हम उन सभी सेलों का चयन करें जिनसे आप बॉर्डर निकालना चाहते हैं। सबसे पहले हम उन सभी सेलों को सिलेक्ट करेंगे जिनसे आप बॉर्डर निकालना चाहते हैं और फिर बॉर्डर मेनू सूची में नो बॉर्डर पर जब क्लिक हम करेंगे तो वहां से बॉर्डर हट जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, एमएस वर्ड के शीर्षक पर स्थित बार को क्या कहा जाता है? एमएस वर्ड के शीर्षक पर स्थित बार को हम क्या कहेंगे? तो दोस्तों, एमएस वर्ड के शीर्ष पर जो स्थित बार होता है उसे हम टाइटल कहते हैं, यानी ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट है, एमएस एक्सेल में किस प्रकार के डेटा का उपयोग नहीं किया जा सकता है? दोस्तों, एमएस एक्सेल में किस प्रकार के डेटा का उपयोग नहीं किया जा सकता है? तो एक्सेल में नहीं किया जाने वाला जो प्रयोग है वो है फंक्शन, यानी फंक्शन का उपयोग नहीं किया जा सकता है। इसका राइट उत्तर जो है ऑप्शन सी होगा। अगला है, खाली जगह चार्ट विशेष रूप से स्टॉक और शेयरों से संबंधित डेटा मानों के आलेखन प्लॉटिंग के लिए बनाया गया है। कौन बनाया गया है? तो वो है स्टॉक। चार्ट विशेष रूप से स्टॉक और शेयरों से संबंधित डेटा मानों के आलेखन प्लॉटिंग के लिए बनाया गया है, वो है स्टॉक, यानी राइट ऑप्शन जो है बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एमएस एक्सेल 2016 में होम मेनू के तहत आप प्रविष्टियों की एक श्रृंखला को क्रमबद्ध कर सकते हैं। कस्टम सॉर्ट के अलावा सॉर्ट और फिल्टर विकल्प के अंतर्गत कितने प्रकार के सॉर्ट उपलब्ध होते हैं? दोस्तों, एमएस एक्सेल में 2016 में फिल्टर विकल्प जो है वह है 2 प्रकार के सॉर्ट्स उपलब्ध हैं, यानी ऑप्शन जो है बी राइट होगा। अगला है, इनमें से कौन सा इंटरनेट कनेक्शन वायरलेस कनेक्शन नहीं है? दोस्तों, इनमें से कौन सा इंटरनेट कनेक्शन वायरलेस कनेक्शन नहीं है? तो वो होगा लीज्ड लाइन, यानी लीज्ड लाइन जो है इंटरनेट कनेक्शन वायरलेस कनेक्शन नहीं है। इसका राइट ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला है, टेक्स्ट की ड्रैग एंड ड्रॉप विधि आपको अपने माउस का उपयोग करके चयनित टेक्स्ट को स्थानांतरित करने की अनुमति देती है। टेक्स्ट की ड्रैग एंड ड्रॉप विधि आपको अपने माउस का उपयोग करके चयनित टेक्स्ट को स्थानांतरित करने की अनुमति देती है। तो इसका राइट उत्तर जो होगा एडिटिंग होगा, यानी एडिटिंग टेक्स्ट की ड्रैग एंड ड्रॉप विधि से हम किसी टेक्स्ट को स्थानांतरित करने की अनुमति देता है, वो है एडिटिंग। इसका राइट ऑप्शन जो है बी होगा। अगला प्रश्न है, वर्डपैड फाइलों का फाइल एक्सटेंशन क्या होता है? वर्डपैड फाइलों का फाइल एक्सटेंशन क्या होता है? दोस्तों, वर्डपैड फाइलों का फाइल एक्सटेंशन जो है आरटीएफ होता है, यानी राइट ऑप्शन बी होगा। अगला है, किसी एमएस एक्सेल 2016 वर्कशीट में आप चाहते हैं कि कोई प्रयोगकर्ता ड्रॉप डाउन सूची से केवल
हाँ या ना में इनपुट डालने में सक्षम हो, आप इसके लिए किस फंक्शन का उपयोग करेंगे? तो दोस्तों इसमें हम डेटा वैलिडेशन का उपयोग करेंगे, यानी राइट उत्तर जो होगा ऑप्शन बी होगा। अगला है एमएस पावर पॉइंट का एक उदाहरण है, यानी एमएस पावर पॉइंट जो है किसका उदाहरण है? तो हम एमएस पावर पॉइंट में प्रेजेंटेशन तैयार करते हैं, इसलिए उसे प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर के नाम से जाना जाता है। इसका राइट ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है टास्क बार में एक प्रोग्राम को शामिल किया जाता है। यदि आप टास्क बार से प्रोग्राम शुरू करना चाहते हैं तो आपको इसके आइकन पर क्या करने की जरूरत है? यानी राइट क्लिक करेंगे या सिंगल क्लिक करेंगे या ट्रिपल क्लिक करेंगे? तो इसका राइट उत्तर जो है दोस्तों सिंगल क्लिक होगा, यानी सही उत्तर इसका ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कौन सा भाषा प्रोसेसर उच्च स्तर पर लिखे गए प्रोग्राम को मशीन भाषा प्रोग्राम में पंक्ति दर पंक्ति या लाइन बाय लाइन रूपांतरित करता है? तो इसमें भाषा जो है प्रोग्राम को परिवर्तन करने वाला वो है दुभाषिया या इंटरप्रेटर बोलते हैं। ऑप्शन इसका जो है डी सही होगा। अगला प्रश्न है खाली जगह इंडेंट हर पैराग्राफ की पहली लाइन को इंडेंट करता है। दोस्तों इंडेंट कौन सा इंडेंट हर पैराग्राफ की पहली लाइन को इंडेंट करता है? तो वो है फर्स्ट लाइन इंडेंट, यानी फर्स्ट लाइन पहली पंक्ति इंडेंट जो है हर पैराग्राफ की पहली लाइन को इंडेंट करता है। इसका राइट ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है एमएस एक्सेल 2016 वर्कशीट में आप वेबसाइट पर एक हाइपरलिंक जोड़ना चाहते हैं तो कौन सा मेनू आपको हाइपरलिंक जोड़ने का विकल्प देगा? दोस्तों हाइपरलिंक जोड़ने के लिए हम एक्सेल 2016 में इंसर्ट का उपयोग करेंगे, यानी इंसर्ट का उपयोग करके हम हाइपरलिंक को जोड़ने का कार्य करेंगे। तो इसका राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट है खाली जगह में फाइलों का समूह या अन्य फोल्डर होते हैं। मतलब किसमें फाइलों का समूह या अन्य फोल्डर होते हैं? तो दोस्तों किसी भी फोल्डर में फाइलों का समूह या अन्य फोल्डर होते हैं, वो फोल्डर में ही होंगे। तो इसका राइट उत्तर जो है ऑप्शन सी होगा। अगला प्रश्न देखते हैं अंतिम खाली जगह घटक जो कट या कॉपी किए गए थे उन्हें वर्ड के क्लिपबोर्ड में रखा जाता है। अंतिम घटक जो कट या कॉपी के लिए गए थे उन्हें वर्ड क्लिपबोर्ड में रखा जाता है। तो किसे रखा जाता है? तो चयनित को, यानी जो डाटा हम सेलेक्ट करेंगे उसे कट कॉपी जो किया गया था उन्हें वर्ड के क्लिपबोर्ड में रखा जाता है। तो चयनित को जो सिलेक्टेड रहेगा उसी को रखा जाता है वहां। इसका राइट उत्तर जो है ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपको एमएस वर्ड 2016 डॉक्यूमेंट में एक उद्धरण या साइटेशन शामिल करने की आवश्यकता है, आपको यह विकल्प कहां मिलेगा? एमएस वर्ड 2016 में डॉक्यूमेंट में एक उद्धरण साइटेशन शामिल करने की आवश्यकता है, आपको यह विकल्प कहां मिलेगा? तो दोस्तों यह विकल्प जो है शामिल करने की लिए वो है रेफरेंस मेनू, यानी राइट ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है एमएस एक्सेल 2016 में सेल A2 में सूत्र इक्वल टू B2 प्लस C3 कॉमा है। इस सूत्र को सेल C2 में कॉपी करने पर सूत्र क्या बन जाता है? तो दोस्तों A2 में सूत्र ये वाला लगाने पर जो है हम इसको प्राप्त करेंगे C2 प्लस D3, ये बन जाता है। इसका राइट उत्तर ऑप्शन सी होगा। अगला प्रश्न है इन एमएस वर्ड 2016 रिबन इज डिवाइडेड इनटू, यानी रिबन जो है कितने सेक्शन में डिवाइड होता है? एमएस वर्ड 2016 रिबन इज डिवाइडेड इनटू कितने सेक्शन में रिबन का डिवाइड होता है? तो दोस्तों ये 3 सेक्शन में डिवाइड होता है, यानी राइट ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है एमएस वर्ड में पेज नंबर को हेडर या फुटर में द्वारा शामिल किया जा सकता है। वर्ड में
पेज नंबर को हेडर या फुटर में द्वारा शामिल किया जा सकता है। तो वह मार्जिन जो है पेज नंबर को हेडर या फुटर में मार्जिन द्वारा शामिल किया जा सकता है, यानी राइट ऑप्शन जो है बी होगा। अगला प्रश्न है, खाली जगह को रोम में संग्रहित किया जाता है। खाली जगह को रोम में संग्रहित किया जाता है, तो किसे संग्रहित किया जाता है? तो BIOS, यानी राइट ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक आउटपुट डिवाइस है? दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस है? तो आउटपुट डिवाइस जो है VDU होगा। इसका राइट उत्तर जो है ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, MS एक्सेल 2016 की वर्कशीट में बुक की गई प्रविष्टियां है, यह बुक होना चाहिए था। ऐसे सभी उदाहरणों को ढूंढने और बदलने के लिए आप किस कमांड का उपयोग करेंगे? दोस्तों, बुक जो है एक जंबल वर्ड है जिसका कोई अर्थ नहीं होता है, यानी बुक का बुक लिखा गया था। तो ऐसे सभी उदाहरणों को ढूंढने और बदलने के लिए आप किस कमांड का उपयोग करेंगे? दोस्तों, Ctrl+H टाइप करके जो है हम कमांड अपना करके सही प्रविष्टियां या बदल सकते हैं। इसका राइट उत्तर जो है ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, MS वर्ड 2016 में प्रिंट प्रीव्यू के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? MS वर्ड 16 में प्रिंट प्रीव्यू के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो शॉर्टकट कुंजी दोस्तों इसका Ctrl+F2 होगा, यानी राइट ऑप्शन जो इसका है बी होगा। अगला प्रश्न है, आपके पास MS एक्सेल 16 में कई वर्कबुक खुली है। आपके पास MS एक्सेल 16 में कई वर्कबुक खुली है। Ctrl+W, Ctrl+F4 दबाने पर क्या अंतर होता है? MS एक्सेल 16 में Ctrl+W और Ctrl+F4 दबाने पर क्या होता है? दोस्तों, इसमें MS एक्सेल 2016 में ये दो कमांड दबाने पर जो है इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है, यानी राइट उत्तर जो है ऑप्शन डी होगा। अगला प्रश्न है, MS पावर पॉइंट 2016 में स्लाइड शो के दौरान कमांड Ctrl+P का उपयोग करने से क्या होता है? MS पावर पॉइंट 2016 में स्लाइड शो के दौरान कमांड Ctrl+P का उपयोग करने से क्या होता है? तो साथियों, स्लाइड शो के दौरान पेन टूल के साथ एनोटेट करना, यानी स्लाइड शो के दौरान जब हम Ctrl+P का उपयोग करते हैं तो स्लाइड शो के दौरान पेन टूल के साथ एनोटेट करना। इसका राइट उत्तर ऑप्शन डी होगा। अगला प्रश्न है, लीना को MS एक्सेल वर्कशीट में 1 से 40 तक की संख्या दर्ज करनी है। लीना को MS एक्सेल वर्कशीट में 1 से 40 तक की संख्या दर्ज करनी है। अपना काम जल्दी और आसानी से पूरा करने के लिए उसे MS एक्सेल की किस विशेषता का उपयोग करना चाहिए? तो दोस्तों, 1 से 40 तक यदि हम एक्सेल में टाइप करना चाहते हैं तो 1 2 3 ऐसे 40 बार हम टाइप करेंगे तो काफी समय लग जाएगा। तो उसके लिए MS एक्सेल की विशेषता जो है वो क्या होगी? तो उसे हम ऑटो फिल करेंगे, तो वो जो है 1 से 40 तक की संख्या जो है तुरंत से दर्ज हो जाएगी, यानी राइट ऑप्शन इसका डी होगा। अगला प्रश्न है, एक डेटाबेस है जिसमें नाम और पता रिकॉर्ड होता है, जिसमें से एक मेलिंग सूची MS वर्ड मेल मर्ज में प्राप्त की जा सकती है, वह कौन सा डॉक्यूमेंट है? तो इसका राइट उत्तर जो होगा दोस्तों डेटा सोर्स होगा, यानी डेटा सोर्स एक डेटाबेस है जिसमें नाम और रिकॉर्ड होता है। इसका राइट उत्तर जो है ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, MS एक्सेल आपको खाली जगह कंटेंट को बाईं केंद्र दाईं संरेखित करने और जस्टिफाई करने में सक्षम बनाता है, वह कौन है? MS एक्सेल में आपको सेल जो है, इसका राइट उत्तर जो होगा दोस्तों सेल जो है आपको कंटेंट को बाईं केंद्र दाईं
संरेखित करने और जस्टिफाई करने में सक्षम बनाता है। इसका राइट उत्तर ऑप्शन ए होगा। अगला प्रश्न है, एमएस एक्सेल में निम्नलिखित में से कौन एक मान्य फंक्शन नहीं है? एमएस एक्सेल में कौन एक मान्य फंक्शन नहीं है? तो इसका राइट उत्तर जो है ए भी जी होगा, यानी यह फंक्शन जो है मान्य नहीं है। इसका राइट उत्तर जो है ऑप्शन डी होगा। अगला प्रश्न है, स्लाइड सॉर्टर व्यू में सभी स्लाइड खाली जगह शामिल होते हैं, यानी स्लाइड सॉर्टर व्यू में सभी स्लाइड किसमें शामिल होते हैं? तो स्लाइड सॉर्टर व्यू में सभी स्लाइड जो है थंबनेल शामिल होते हैं, यानी राइट उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ग के डिवाइस को माइक्रो कंप्यूटर में शामिल नहीं किया गया है? निम्नलिखित में से किस वर्ग के डिवाइस को माइक्रो कंप्यूटर में शामिल नहीं किया गया है? तो सुपर कंप्यूटर जो है माइक्रो कंप्यूटर में शामिल नहीं किया गया है। इसका राइट उत्तर ऑप्शन ए होगा। अगला है, स्लाइड क्षेत्र को हम क्षेत्र कहा जाता है, यानी स्लाइड क्षेत्र को क्या कहा जाता है? तो स्लाइड क्षेत्र को जो है हम वर्क क्षेत्र बोलते हैं, यानी राइट ऑप्शन जो इसका है डी हो जाएगा। अगला है, आप एमएस एक्सेल 2016 में अपनी वर्कशीट में एक पृष्ठभूमि या बैकग्राउंड चित्र जोड़ना चाहते हैं, आपको इसका विकल्प कहां मिलेगा? दोस्तों एक्सेल में यदि हम बैकग्राउंड में चित्र जोड़ना चाहें तो हम कहां से उसको जोड़ सकते हैं? तो हम पेज लेआउट मेनू में जाकर के बैकग्राउंड में चित्र को डाल सकते हैं, यानी ऑप्शन ए राइट होगा। अगला है, GUI का विस्तारित रूप क्या है? GUI का विस्तारित रूप क्या है? तो GUI का विस्तारित रूप जो है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, यानी ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला है, आप किसी वर्कशीट की पंक्ति या कॉलम का आकार बदल नहीं सकते। आप किसी वर्कशीट की पंक्ति या कॉलम का आकार बदल नहीं सकते, तो ये बिल्कुल गलत है, यानी असत्य है। आप किसी भी वर्कशीट की पंक्ति या कॉलम का आकार बदल सकते हैं। इसका राइट ऑप्शन जो है ऑप्शन ए होगा, यानी हम वर्कशीट की पंक्ति या कॉलम को बदल सकते हैं। तो इसका राइट उत्तर जो है ऑप्शन ए होगा। अगला प्रश्न है, एक कार्यात्मक कंप्यूटर सिस्टम बनाने के लिए हार्डवेयर के सभी हिस्सों को इकट्ठा करने के बाद कार्य शुरू करने के लिए आपको किस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने की आवश्यकता है? एक कार्यात्मक कंप्यूटर सिस्टम बनाने के लिए हार्डवेयर के सभी हिस्सों को इकट्ठा करने के बाद कार्य शुरू करने के लिए आपको किस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने की आवश्यकता है? तो हमें ऑपरेटिंग सिस्टम की आवश्यकता होगी, यानी बिना ऑपरेटिंग सिस्टम के हम कोई भी कार्य को नहीं कर सकते हैं। तो इसका सही उत्तर जो है ऑपरेटिंग सिस्टम होगा, यानी सब कुछ मेरे पास है और ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है तो हम कोई भी कार्य को नहीं कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की गति को किस चीज में मापा जाता है? डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की गति को किस में मापा जाता है? तो डॉट प्रिंटर की गति जो है सीपीएस में हम इसे मापते हैं, यानी राइट उत्तर जो है ऑप्शन ए होगा। अगला प्रश्न है, एक्सेल भूले हुए पासवर्ड को पुनर्प्राप्त करने का कोई तरीका प्रदान नहीं करता है। क्या एक्सेल भूले हुए पासवर्ड को पुनर्प्राप्त करने का कोई तरीका प्रदान नहीं करता है? तो बिल्कुल सत्य है, यानी भूले हुए पासवर्ड को प्राप्त करने का कोई तरीका नहीं है, यानी बिल्कुल सत्य है, ऑप्शन सी राइट होगा। अगला है, खाली जगह एक 32 बिट संख्यात्मक पता है जिसका उपयोग इंटरनेट पर कंप्यूटर दर्शाने के लिए किया जाता है, वह क्या है? तो आईपी एड्रेस जो है इसका राइट उत्तर होगा, यानी आईपी एड्रेस एक 32 बिट संख्यात्मक पता है जिसका उपयोग इंटरनेट पर कंप्यूटर दर्शाने के लिए किया जाता है। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी होगा। अगला प्रश्न है, किस कमांड के अंतर्गत आपको स्मार्ट आर्ट कमांड मिलेगा?
दोस्तों किस प्रोग्राम के अंतर्गत जो है आपको स्मार्ट आर्ट कमांड मिलेगा? तो स्मार्ट आर्ट कमांड जो है वह इलस्ट्रेशन में मिलेगा, यानी राइट उत्तर जो इसका है ऑप्शन बी होगा। अगला प्रश्न है, एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है खाली जगह, यानी कौन एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जो प्रयोगकर्ता यानी यूजर्स को वर्ल्ड वाइड वेब तक पहुंचने और नेविगेट करने की अनुमति देता है? तो ब्राउजर जो है इसका राइट उत्तर जो है ब्राउजर होगा, यानी ब्राउजर एक सॉफ्टवेयर है जो प्रयोगकर्ता यूजर्स को वर्ल्ड वाइड वेब तक पहुंचने और नेविगेट करने की अनुमति देता है, यानी राइट उत्तर जो है ऑप्शन ए होगा। अगला प्रश्न है, एमएस पावर पॉइंट 2016 में तस्वीर शामिल करने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? दोस्तों एमएस पावर पॉइंट 16 में तस्वीर शामिल करने के लिए शॉर्टकट कुंजी जो है Alt प्लस N प्लस P है, यानी Alt प्लस N प्लस P को हम प्रेस करेंगे तो हम पावर पॉइंट में तस्वीर को लगा सकते हैं, यानी राइट उत्तर इसका ऑप्शन सी होगा। अगला प्रश्न है, एमएस वर्ड 16 में डॉक्यूमेंट को बंद करने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो एमएस वर्ड 16 में डॉक्यूमेंट को बंद करने के लिए कंट्रोल प्लस W का प्रयोग होता है, यानी ऑप्शन ए सही होगा। अगला प्रश्न है, एमएस वर्ड 16 में आप शब्दों की एक सीमा को रेखांकित करना चाहते हैं लेकिन शब्दों के बीच में जगह को नहीं, इसके लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? दोस्तों वर्ड 16 में आप शब्दों की एक रेखांकित करना चाहते हैं, सीमा को रेखांकित करना चाहते हैं लेकिन शब्दों के बीच में जगह को नहीं, इसके लिए हम शॉर्टकट कुंजी कौन सा इस्तेमाल करेंगे? तो कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस W जब हम प्रेस करेंगे तो वह टेक्स्ट जितना भी टेक्स्ट लिखा रहेगा उसी के नीचे सिर्फ अंडरलाइन होगा और खाली जगह नहीं होगा, यानी राइट ऑप्शन जो है बी होगा। अगला प्रश्न है, संपूर्ण पंक्ति को हाईलाइट करने के लिए हम का उपयोग करते हैं और आवश्यक या दिए गए मानदंडों के आधार पर एक सूत्र दर्ज करते हैं, यानी रो को हाईलाइट करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं? तो रो को हाईलाइट करने के लिए जो है सशर्त स्वरूप कंडीशनल फॉर्मेटिंग का यूज करते हैं और आवश्यक या दिए गए मानदंडों के आधार पर एक सूत्र दर्ज कर सकते हैं, तो कंडीशनल फॉर्मेटिंग का उपयोग करके हम हाईलाइट कर सकते हैं, यानी राइट ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों, कीबोर्ड शामिल नहीं होता है, यानी कीबोर्ड में क्या शामिल नहीं होता है? दोस्तों कीबोर्ड में न्यूमेरिक की शामिल होता है, कंट्रोल की शामिल होता है, फंक्शन की शामिल होता है, लेकिन माउस शामिल नहीं होता है, तो इसका राइट उत्तर जो है ऑप्शन बी हो जाएगा। माउस में कीबोर्ड में जो है ये माउस शामिल नहीं होता है, कीबोर्ड में बाकी ये तीनों चीजें शामिल होती है लेकिन माउस शामिल नहीं होता है, तो इसका राइट उत्तर जो है ऑप्शन बी हो जाएगा। दोस्तों जितना भी प्रैक्टिस सेट मैं आपको करवा रहा हूं वह काफी महत्वपूर्ण है, इसलिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपके लिए और बेहतर करने का प्रयास करें। धन्यवाद।